ये है ग्रेट कॉर्मोरेंट, जो बाहर से जितने शांत दिखते हैं अंदर से उतने ही खतरनाक होते हैं। ये पानी में 40 मीटर गहरा गोता लगा सकते हैं। ये दिन में पानी से बाहर निकलकर खाना पचाता है और पंखों को सुखाता है। इसकी नजर काफी तेज होती है। इसकी डाइट में मछलियां और बाकी पानी के कीड़े शामिल हैं। ये पक्षी दुनिया के हर कोने में पाया जाता है। दोस्तों, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। धन्यवाद।